السلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، صلى الله تعالى عليك وسلم. شمیر سعادت کے پروانو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانو، رب کعبہ کا بے پناہ احسان کہ اس نے ہمیں ایک بار پھر اپنے کلام کو سننے اور سمجھنے کی اس مقدس محفل میں جمع فرمایا. گزشتہ کل ہم تسمیہ یعنی بسم اللہ کے مختلف حروف، بالخصوص کل ہم نے بسم اللہ کی با پر کچھ باتیں سماعت کی، اور پھر بھی اسمی اللہ کی جگہ پر بسم اللہ کیوں لکھا جاتا ہے یہ ہم نے سماعت کیا. اس کے بعد ہم نے لفظ اللہ اور اس میں ذات باری تعالی اللہ کے تعلق سے کچھ باتیں سماعت کی، اور آج ہم کوشش کریں گے کہ بسم اللہ کے بعد میں الرحمن الرحیم کی طرف ہم بڑھتے ہیں. رحمان اور رحیم کے تعلق سے جناب علامہ راغب اصفہانی اپنی شعر آفاق کتاب المفردات میں فرماتے ہیں کہ رحمت اس رقت قلب کو کہتے ہیں جس کا تقاضا یہ ہے کہ مرحوم پر احسان کیا جائے. کبھی یہ لفظ رقت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اور کبھی صرف احسان کے معنی میں، اور جب رحمت اللہ تعالی کی صفت ہو تو پھر اس کا معنی صرف احسان اور افضال ہے، نہ کہ رقت قلب، اور جب رحمت آدمیوں کی صفت ہو تو پھر اس کا معنی رقت ہے اور شفقت ہے. رحمان کا اطلاق اللہ تعالیٰ کے سوا اور کسی پر کرنا جائز نہیں، کیونکہ رحمان کا معنی ہے وہ ذات جس کی رحمت پر ہر چیز کو محیط ہو، اور اس معنی کا مصداق اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا. اور رحیم کا اطلاق اللہ تعالیٰ کے غیر پر بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ رحیم کا معنی ہے جو بہت رحم کرتا ہو. قرآن مجید میں رحیم کا اطلاق اللہ پر بھی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر بھی ہے. اللہ تعالی نے اپنے متعلق سورہ حج میں آیت نمبر 65 میں فرماتا ہے ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم لرؤوف الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر نہایت مہربان اور بہت رحم فرمانے والا ہے. اور سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تعلق سے رب تبارک و تعالیٰ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 128، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، فرمایا بے شک تمہارے پاس تمہیں میں سے ایک عظیم رسول آئے جن پر تمہارا مشقت میں پڑنا، مبتلا ہونا سخت دشوار ہے، تو وہ تمہاری بھلائی پر بہت حریص ہیں اور مومنوں پر نہایت مہربان اور بہت رحم فرمانے والے ہیں. ایک قول یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں رحمان ہے، کیونکہ دنیا میں اس کا احسان مومنوں اور کافروں دونوں پر ہے، اور آخرت میں رحیم ہے، کیونکہ آخرت میں اس کا احسان صرف مومنوں پر ہوگا، کافروں پر نہیں ہوگا. تو یہ المفردات میں علامہ راغب الاصفہانی
ने बयान फरमाया। अब रहमान को रहीम पर मुकद्दम करने की क्या वजह है, यानी कि रहमान को रहीम से पहले रखने की क्या वजह है? खुलासा यह है कि रहमान और रहीम दोनों में मुबालगे के सिगे हैं, और रहमान में रहीम की बनिस्बत ज्यादा मुबालगा है। अब यहाँ एक सवाल ये है कि अरब का तरीका ये है कि सिफात मदह में अदना से आला की तरफ तरक्की करता है। मसलन कहते हैं फुलानुन आलिमुन नहरीर, यानी कि फला शख्स आलिम है, माहिर है। इस तरीके से अरबी लुगत के एतबार से कहा जाता है। इसलिए बज़ाहिर पहले रहीम और फिर रहमान का जिक्र होना चाहिए था। इसके कई सारे जवाब हैं कि पहले रहमान क्यों आया, रहीम क्यों नहीं आया। क्योंकि कवायद के एतबार से पहले रहीम आना चाहिए और उसके बाद और ज्यादा मुबालगे का सिगे के साथ में रहमान आना चाहिए। तो इसके मुताल्लुक फरमाया जाता है कि जवाब ये है कि रहमान का ताल्लुक दुनिया से है और रहीम का ताल्लुक आखिरत से है, और दुनिया आखिरत से पहले है, इसलिए रहमान का जिक्र रहीम से पहले किया है। एक और जवाब ये है कि रहमान आम है क्योंकि इसका ताल्लुक मोमिन काफिर दोनों से है, और रहीम खास है क्योंकि इसका ताल्लुक सिर्फ मोमिन से है और आम खास पर मुकद्दम होता है, इसलिए रहमान को रहीम पर मुकद्दम किया गया है। क्योंकि रहमान में रहीम की बनिस्बत ज्यादा मुबालगा है, इसलिए हमने रहमान का मानी निहायत रहम फरमाने वाला और रहीम का मानी बहुत मेहरबान किया है। बिस्मिल्लाह में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ रुम्ज और इशारा। रुम्ज कहते हैं राज को, इशारा आपको समझ में आता ही है। अब बिस्मिल्लाह की बा हमने जो कल समाप्त की थी कि बा बिस्मिल्लाह के माने में क्यों आया है, एक इस्तेआनत के माने में आया है, एक सबब के माने में आया है। तो यहाँ पर मिस्र के मशहूर मुफस्सिर अल्लामा सैयद महमूद आलूसी मालिकी अलैहि रहमतुर रिज़वा फरमाते हैं अपनी शोरा आफाक किताब रूहुल मानी में कि आप गुफ्तगू करते हैं अलीफ पर, फरमाते हैं अलीफ बसीत है यानी फैला हुआ है और मुतलक है, और वो अपनी बसातत और इतलाक की वजह से अल्लाह अज़्ज़ा वजल की ज़ात मुतलका पर दलालत करता है, और अलीफ के बाद बा है और तमाम तायुनात पर मुकद्दम है। सो बा अपने तायुन अव्वल के लिहाज से हकीकत मुहम्मदी पर दलालत करती है। इस तरह बिस्मिल्लाह की बा में ज़ात मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा है, और बा पे कसरा यानी ज़ेर है, और इससे आपकी सिफत रहमत की तरफ इशारा कुरान मजीद में है। जिस तरीके से आयत है कि वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, सूरह अंबिया आयत नंबर 107, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए सिर्फ बतौर रहमत भेजा, और तर्जुमे आला हजरत और हमने आपको ना भेजा मगर रहमत बनाकर सारे जहान के लिए। इसी तरीके से सूरत तौबा में अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है आयत नंबर 128 में बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, और मोमिनों पर निहायत मेहरबान और बहुत रहम फरमाने वाले हैं। इसमें ये रुम्ज है, रुम्ज के माने राज है। इसमें ये राज है कि जिन पर यह किताब नाजिल हुई है और जो अल्लाह ताला पर ईमान लाने की दावत दे रहे हैं, अगरचे वो साहिब खल्क अजीम है और इनका हर वस्फ आला है, लेकिन इस पर सिफत रहमत का गलबा है। इन पर क्या है? सिफत रहमत का गलबा है। वो रऊफ वो रहीम है, और जिसकी तरफ वो दावत दे रहे हैं वो अर रहमान और रहीम है। यही वजह है कि कुरान की हर सूरत से पहले बिस्मिल्लाह है
और इसमें आपकी सिफत रहमत की तरफ इशारा है। सूरह तौबा की इब्तदा में बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई है, वो बरात से शुरू है और बा से आपकी जात और बा के फतह जबर से आपकी सिफत जलालत की तरफ इशारा है। कुरान मजीद की 114 सूरतें हैं, 113 सूरतों में बिस्मिल्लाह के जिक्र से आपकी रहमत की तरफ इशारा है और एक सूरत में बरात की निस्बत से आपकी तरफ गजब की तरफ इशारा है। खुलासा ये है कि हर सूरत के लोहे जबीन पर हकीकत मुहम्मदी की तरफ रुम्ज है, 113 सूरतों में आपके जमाल की तरफ और एक सूरत में आपके जलाल की तरफ इशारा है। रूहुल मानी में आप फरमाते हैं, बाज मुहक्किकीन ने बयान किया है कि बिस्मिल्लाह में बा के बाद इसमें अल्लाह है और इसमें अल्लाह में भी हकीकत मुहम्मदी की तरफ रुम्ज है, क्योंकि इस्म वो है जो मुसम्मा पर दलालत करे और यूं तो हर चीज अल्लाह ताला की जात पर दलालत करती है, लेकिन कामिल दलालत करने वाला वो होगा जिसकी दलालत पर सबके लिए जिसकी दलालत सबके लिए हो, जो नबियों और रसूलों के लिए भी अल्लाह की दलील हो, इंसानों और जिन्नों के लिए भी रहनुमा हो, शजर व हजर, दहशत व जबल, बहर व बर, कायनात की हर हकीकत के लिए दलील हो, और ऐसी कामिल दलील बजुज जात मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और कोई नहीं है, तो वही इसमें अल्लाह में और यूं इसमें अल्लाह में भी हकीकत मुहम्मदी की तरफ रुम्ज है। अब अल्लाह का इस्म है और इस्म मुस्नद और मुस्नद अलैह होता है और आप अल्लाह की तरफ मुस्नद हैं और सारी कायनात के लिए मुस्नद अलैह हैं। इस्म का खासा है हुर्फ जर और जर का माना है खींचना, और आप लोगों को जहन्नम के किनारे से खींच खींच कर जन्नत की तरफ लाए। हुरूफ जारा में मन और इला है, मन इब्तिदा के लिए है और इला इंतहा के लिए है, और नबुवत की इब्तिदा भी आपसे है और नबुवत की इंतहा भी आप पर है, और हुरूफ जारा में बिस्वाफ बिस्वाक के लिए आती है, यानी एक चीज को दूसरी चीज से मिलाने के लिए, और आपने बंदों को खुदा से मिलाया है, और हुरूफ जारा में अला है, अला इस्तआला और बुलंदी के लिए आता है और आप सारी कायनात पर बुलंद हैं। खुलासा ये है कि बिस्मिल्लाह की बा के कसरा और इसमें इलाह इन सब में हकीकत मुहम्मदी की तरफ रुम्ज है। सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से मुताल्लुक फिकही मुबाहिस। एक बहस ये है कि सूरह फातिहा के शुरू में जो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लिखी है वो कुरान का जुज है या नहीं। दूसरी बहस ये है कि आया वो सूरह फातिहा का जुज है या नहीं। तीसरी बहस ये है कि सूरतों के अवायल में जो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लिखी है वो इन सूरतों का जुज है या नहीं। चौथी बहस ये है कि नमाज में बिस्मिल्लाह पढ़ी जाए या नहीं। छठी बहस ये है कि बिस्मिल्लाह को जहरन यानी जोर से या आहिस्ता यानी सिर्रन और पढ़ा जाए, और सातवीं बहस में बिस्मिल्लाह के अहकाम शरीआ और मसाइल हैं, और आठवीं बहस में बिस्मिल्लाह के फवायद और हिकमतें हैं। हम इतनी तफसील के साथ में इस वजह से गुफ्तगू कर रहे हैं क्योंकि हम ये जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की ये किताब कुरान अजीम, इसमें कितने उलूम व फ़नून इसमें जमा है। ज़रा सोचिए कि जिन बुजुर्गान दीन ने बिस्मिल्लाह की बा पर इतनी गुफ्तगू की है और फिर लफ्ज़ इस्म की अलीफ जो महजूब है यानी साइलेंट है उस अलीफ पर इतनी गुफ्तगू की है, फिर इसमें अल्लाह पर गुफ्तगू की है, फिर अल्लाह लफ्ज
के ताल्लुक से गुफ्तगू की है, फिर अर्रहमान पर, अर्रहीम पर गुफ्तगू की है। जब बिस्मिल्लाह पर इतनी गुफ्तगू की जा सकती है तो सोचिए कुरान कितने उलूम अपने अंदर पिरोए हुए हैं, समाये हुए हैं। ये एक समंदरे बेबहा है जिसका ना अव्वल मालूम किया जा सकता है ना आखिर मालूम किया जा सकता है। अल्लाह ने जिसको जितनी तौफीक दी है वो कुरान के उलूम में से उतना हिस्सा हासिल करता है। बहरकैफ ये 8 बहसें हैं जो हमें सीखनी है। हम वक्त की गुंजाइश के साथ में जितना हो सके हम आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के लिए आयत कुरानी होने की तहकीक। अल्लामा अबू बकर राजी फरमाते हैं, मुसलमानों का इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है कि सूरह नमल की ये आयत इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह नमल आयत नंबर 30 कुरान करीम का जुज है। और इस पर भी इत्तफाक है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहली जो आयत नाजिल हुई वो आयत इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक है। मसूदी ने हारिस कल्बी से रिवायत किया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पहले मकातीब की इब्तिदा में भी इस्मे का अल्लाहुम्मा लिखते थे, हत्ता कि यह आयत नाजिल हुई बिस्मिल्लाही मजरहा व मरसहा, सूरह हुद आयत नंबर 41। तो आप बिस्मिल्लाह लिखने लगे, फिर ये आयत नाजिल हुई कुल इदउल्लाह अविदउर्रहमान, सूरह असरा आयत नंबर 110, कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना शुरू किया आपने। सुनन अबू दाऊद में रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को इस वक्त तक नहीं लिखा जब तक कि सूरतुल नमल नाजिल नहीं हुई। और जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह नामा हुदैबिया लिखवाया तो आपने हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया लिखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सहल ने जो कुफार की तरफ से सुलह करने के लिए आए थे उन्होंने कहा कि बिस्मिका अल्लाहुम्मा लिखो, क्योंकि हमारे नज़दीक रहमान मारूफ नहीं है। इस रिवायत से मालूम हुआ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पहले कुरान मजीद में नहीं थी, हत्ता कि अल्लाह ताला ने इसको सूरह नमल में नाजिल किया। सही बुखारी जिल्द नंबर 1 में ये बात मौजूद है, ये रिवायत मौजूद है जो हमने सुलह हुदैबिया का जिक्र किया। तो इससे हमें पता चला और इससे हमें ये बताया जा रहा है, हजरत अबू बकर राजी फरमाते हैं कि दरअसल जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये पूरा कलमा, ये पूरा का पूरा हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरुआत से ही लिखना शुरू नहीं किया। पहले आप बिस्मिका अल्लाहुम्मा लिखा करते थे, अल्लाह के नाम से शुरू इस तरीके से आप लिखा करते थे। फिर जब सूरह नमल में मुकम्मल बिस्मिल्लाह शरीफ नाजिल हुई तो उसके बाद से हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह लिखना शुरू किया और रहमानुर्रहीम के साथ में। और रहमान ये अल्लाह तबारक व ताला का जो सिफत है, इसके ताल्लुक से कुफार कुरैश अक्सर ये कहा करते हैं कि आप किस रहमान की बात करते हैं। जिसके ताल्लुक से आपने ये भी सुना होगा कि जब सवाल किया गया किस रहमान की बात करते हैं तो सूरतुर रहमान मुकम्मल नाजिल हुई कि अर रहमान अल्लमल कुरआन खलकल इंसान अल अखीरिल आया, पूरी नाजिल हुई और पूरी सूरह नाजिल हुई। तो रहमान के ताल्लुक से वो लफ्ज कहते थे कि रहमान का ये लफ्ज हमें पता नहीं है, हम इसके बारे में जानते नहीं है, इसलिए बिस्मिका अल्लाहुम्मा लिखा जाए। तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में आपने पूरी मुकम्मल बिस्मिल्लाह लिखना शुरू की। अब आइए दूसरी बहस की तरफ हम आगे बढ़ते हैं और वो ये है
के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के सूरह फातिहा के जुज ना होने की तहकीक और मजाहिब अरबा, यानी कि ये जो बिस्मिल्ला है ये क्या सूरह फातिहा का जुज है या नहीं। इसमें अल्लामा अबू बकर राजी अल हनफी लिखते हैं कि इसमें इख्तिलाफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह फातिहा का जुज है या नहीं, तो कुर्राए कूफिया यानी कि कूफा के जो कुर्रा हैं ने इसको सूरह फातिहा की एक आयत करार दिया है, और कुर्राए बसरिया ने इसको सूरह फातिहा की एक आयत से शुमार नहीं किया है। हमारे अस्हाब यानी फुकहाए अहनाफ से ये तसरीह मनकूल है, नहीं है कि ये सूरह फातिहा की आयत है। अलबत्ता हमारे शेख अबुल हसन अल खरकी ने फुकहाए अहनाफ का ये मजहब नकल किया है कि बिस्मिल्लाह को नमाज में जहरन नहीं पढ़ा जाएगा। इससे ये मालूम हुआ कि फुकहाए अहनाफ के नजदीक बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की एक आयत नहीं है, वरना इसको भी जहरन पढ़ा जाता जैसे सूरह फातिहा की बाकी आयात को जहरन पढ़ा जाता है। इमाम शाफई रहमतुल्लाह ताला अलैह की नजदीक बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की एक आयत है। फुकहा अहनाफ की दलील ये है कि सूरह हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे और मेरे बंदे के दरमियान सलात यानी सूरह फातिहा को निस्फ निस्फ तकसीम कर दिया गया है, निस्फ मेरे लिए और निस्फ मेरे बंदे के लिए है, और मेरे बंदे के लिए वो है जिसका वो सवाल करे, बस जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी हम्द की। ये मुकम्मल हदीस हम आगे पढ़ चुके हैं, गुज़श्ता इससे पहले अस्बाक में हम पढ़ चुके हैं, अहकामुल कुरान में ये पूरा वाकया ये पूरी डिस्कशन मौजूद है, और जिस हदीस का हम यहाँ पर तस्किरा कर रहे हैं वो सही मुस्लिम में मौजूद है। तो अहकामुल कुरान में अबू बकर राजी अल हनफी का हमने गुफ्तगू सुना, वो फरमाते हैं कि अहनाफ के नज़दीक और फुकहा अहनाफ के नज़दीक जो है बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा का जुज नहीं है, और फुकहा शाफिया के नज़दीक शवाफे के नज़दीक सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह का जुज है। तो यही वजह होती है कि अहनाफ जब नमाज पढ़ते हैं और जहरी की रात करते हैं यानी फजर की नमाज, मगरिब की नमाज, इशा की नमाज, तो इन नमाजों में जब तिलावत शुरू करते हैं तो अहनाफ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से शुरू करते हैं जैसे कि मुस्लिम शरीफ की हदीस में रिवायत है, और जहरन पढ़ते हैं, और बिस्मिल्लाह को अहनाफ सुन्नत समझकर सिरन पढ़ते हैं, आहिस्ता पढ़ते हैं, ये अहनाफ का तरीका है। और शवाफ़ हजरत चूंकि बिस्मिल्लाह को सूरह फातिहा का जुज समझते हैं तो इसलिए जब भी वो सूरह फातिहा की तिलावत करते हैं चाहे नमाज हो गैर नमाज हो तो बिस्मिल्लाह को जहरन पढ़ते हैं यानी तेज आवाज से पढ़ते हैं, जोर से पढ़ते हैं। अगर बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा का जुज होती तो सूरह फातिहा की आयत में इसका भी जिक्र इस हदीस में होता, और जब आपने सूरह फातिहा की आयत में बिस्मिल्लाह का जिक्र नहीं किया यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो मालूम हुआ कि बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की आयत और जुज नहीं है। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी फरमाते हैं कि शरा मुस्लिम में जिल्द अव्वल में हमने इसको मजीद दलायल के साथ जिक्र किया, और उलमाए शाफिया ने इन दलायल के जो जवाब दिए हैं इन पर बहस की। इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक के नजदीक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह फातिहा का जुज नहीं है, और इमाम शाफई और इमाम अहमद इब्न हम्बल के नजदीक सूरह फातिहा का जुज है, यानी आइम्मा अरबा में से दो इसके कुरान के सूरह फातिहा के जुज होने के कायल हैं और दो इसके कायल नहीं हैं। अवायल सूरत में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के
इन सूरतों के जुज ना होने की तहकीक और मजाहिब अरबा, यानी कि अब वो इस सूरह की शुरुआत में जो बिस्मिल्लाह लिखी होती है, जैसे कि हम जब भी कुरान खोलते हैं और जो मुसहफ में मौजूद है उस कुरान की बात हो रही है, यानी किताबी शक्ल में जो हमारे पास मौजूद है, हर सूरत के शुरू में हम देखते हैं कि बिस्मिल्लाह लिखी होती है, सिवाय सूरह बराअत यानी सूरह तौबा के। सूरह तौबा के शुरुआत में बिस्मिल्लाह नहीं लिखी होती है। इसके अलावा जहां जहां पर भी हम सूरह की शुरुआत होती है तो वहां पर बिस्मिल्लाह होती है। तो अब उस बात की तरफ हम आते हैं, उस बहस की तरफ आते हैं कि क्या सूरह, हर सूरह की शुरुआत में जो बिस्मिल्लाह लिखी होती है, क्या वो सूरह का जुज होती है या नहीं होती है। अब तक हम जो बहस कर रहे थे, क्या बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा का जुज है या नहीं है, तो हमने ये बहस देखी और अहनाफ और शवाफे और मालिकिया और हम्बलिया का मसलक देखा। अब हम देखते हैं कि सूरह फातिहा के अलावा जो दीगर सूरतें हैं, जैसे कि सूरह बकरा है, सूरह आल इमरान है, सूरह निसा है, सूरह माईदा है और अलाखिर सूरत नास तक जो है, इसकी शुरुआत में जो बिस्मिल्लाह लिखी होती है, क्या ये उन सूरतों का जुज है या नहीं। तो अल्लामा नववी शाफई रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं कि अवायले शूरा सूरा यानी कि सूरत की शुरुआत में बिस्मिल्लाह कुरान का जुज है, क्योंकि इमाम मुस्लिम ने हजरत अनस से रिवायत किया है कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए हुए थे, फिर आपने मुस्कुराते हुए सर उठाया। हमने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप किस बात पर हंस रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर अभी एक आयत एक सूरत नाजिल हुई और फिर आपने तिलावत की, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर, शरा मुस्लिम। तो ये हमें समझ में आया कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह कौसर नाजिल हुई तो हुजूर मुस्कुराए। अब इससे शवाफे हजरत ये दलील पकड़ते हैं कि चूंकि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह कौसर के तिलावत के वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ ही पढ़ा, इस वजह से हर सूरत की शुरुआत में जो बिस्मिल्लाह है कि सूरह का हिस्सा होता है, जुज होता है। इसका जवाब यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह कौसर से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को तबर्रुकन पढ़ा, सूरह कौसर की आयत होने के लिहाज से नहीं पढ़ा, क्योंकि अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर सूरत की इब्तिदा में इसका जुज होती तो आप सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप पर सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजिल होती। हालांकि सही बुखारी और दिगर कुतुबे सिहा में ये तसरीह के साथ मौजूद है कि आप पर सबसे पहली आयत इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, सूरह अलक की आयत नंबर 1 नाजिल हुई है, और इस पर सबका इजमा है कि सब आप पर सबसे पहली यही आयत नाजिल हुई है। तो हमारे फुकहा इसका जवाब इस तरीके से देते हैं और मालिकिया के फुकहा इसका जवाब इस तरीके से देते हैं। अल्लामा इब्नुल अरबी मालिकी लिखते हैं, इस पर तमाम लोगों का इत्तफाक है कि सूरह नमल में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम किताबुल्लाह की एक आयत है और हर सूरह की इब्तिदा में इसके आयत होने में इख्तलाफ है। इमाम मालिक और इमाम अबू हनीफा ये कहते हैं कि हर सूरत की इब्तिदा में ये आयत नहीं है, इसको इसलिए जिक्र किया गया है ताकि ये मालूम हो जाए कि यहाँ सूरत शुरू हो रही है। अहकामुल कुरान में ये बहुत मौजूद है। साथ ही साथ में अल्लामा अबुल हसन मरदावी हम्बली लिखते हैं कि इसमें किसी का इख्तलाफ नहीं है कि सूरह फातिहा के सिवा हर सूरत के अव्वल में बिस्मिल्लाह इस सूरत का जुज नहीं है। अल्लामा जरकशी ने भी इसी तरह लिखा है। अल इंसाफ में अल्लामा अबुल हसन मरदावी का ये कॉल मौजूद है। अल्लामा मरदावी को इस मसले में इमाम शाफई के इख्तलाफ का इल्म नहीं है। अल्लामा अबू बकर राजी गालिबन अल्लामा मरदावी को इस मसले में इमाम शाफई के इख्तलाफ का इल्म नहीं होगा, इसी वजह से आपने ये कलाम किया।
शवाफे के नजदीक हर सूरत की शुरुआत में जो बिस्मिल्लाह है वो सूरत का हिस्सा होती है, जबकि अल्लामा मरदावी फरमाते हैं कि इसमें इख्तिलाफ नहीं है। बस गालिबन ये आप तक इस इख्तिलाफ की बात नहीं पहुंची होगी, इस वजह से आपने इस तरीके से फरमाया होगा। अल्लामा अबू बकर राजी हनफी लिखते हैं, इसमें इख्तिलाफ है कि आया अवायल सूरा में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम इन सूरतों की एक आयत है या नहीं। हमारे नज़दीक यानी अहनाफ के नज़दीक हर सूरत के अव्वल में जो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम है वो इस सूरत की आयत नहीं है, क्योंकि इस सूरत के साथ में बिस्मिल्लाह को जहरन नहीं पढ़ा जाता। नेज जब ये सूरह फातिहा के जुज नहीं है तो इसी तरह बाकी सूरतों की भी जुज नहीं है, क्योंकि ये किसी का कौल नहीं है कि ये सूरह फातिहा की जुज नहीं है और बाकी सूरतों की जुज है। और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का ये कौल है कि हर सूरत से पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम इस सूरत की एक आयत है, और इनसे पहले यह कौल किसी ने नहीं किया। इससे पहले ये इख्तलाफ था कि ये सूरा फातिहा का जुज है या नहीं, अवायल सूरा से पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के जुज होने ना होने के ये दलायल हैं, बल्कि ना होने के ये दलायल हैं कि हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने हजरत उस्मान बिन अफ़ान रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, इसका क्या सबब है कि आपने सूरह तौबा और सूरह अनफाल को सात बड़ी सूरतों में रखा है और आपने इन दोनों सूरतों के दरमियान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहीं लिखी? तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कई आयतें नाजिल होती तो आप किसी लिखने वाले को बुलाते और फरमाते, इस आयत को फला सूरत में रखो, और जब आप पर एक या दो आयतें नाजिल होती तब भी आप इसी तरह फरमाते। सूरह अनफाल का मजमून सूरह तौबा के मजमून के मुशाबे था, तो मैंने ये गुमान किया कि ये इसके साथ लाहिक है, इसलिए मैंने इन दोनों को सात बड़ी सूरतों में रखा और इनके दरमियान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम की सतर नहीं लिखी। इस हदीस में हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यह तसरी की है कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम किसी सूरत का जुज नहीं है, और वो सूरत से पहले बिस्मिल्लाह को सिर्फ दो सूरतों के दरमियान फसल के लिए यानी दूरी के लिए यानी अलग अलग होने के लिए लिखते थे। नेज अगर हर सूरत से पहले बिस्मिल्लाह इस सूरत का जुज होती तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए हर शख्स को इसका इल्म होता, जैसा कि दूसरी आयत का सबको बगैर किसी नजा के इल्म है। एक दलील ये हुई। दूसरी दलील ये है कि हजरत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान में एक सूरत की 30 आयात हैं जो अपने पढ़ने वाले की शफात करती रहेगी हत्ता के इसकी मगफिरत कर दी जाएगी। वो सूरत है तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, और तमाम कुर्रा वगैरह का इस पर इत्तेफाक है कि सूरह मुल्क में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के अलावा 30 आयतें हैं। अगर बिस्मिल्लाह इस सूरत का जुज हो तो इस सूरत की 31 आयतें बन जाएंगी, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हदीस के खिलाफ हो जाएगी। तो ये दूसरी दलील हमारे फुकहा बिस्मिल्लाह के सूरत का जुज ना होने की दलील में देते हैं। तीसरी दलील ये है कि तमाम कुर्रा और फुकहा का इस पर इत्तेफाक है कि सूरह कौसर की 3 और सूरह इखलास की 4 आयतें हैं। अगर बिस्मिल्लाह को इन सूरतों का जुज माना जाए तो फिर इनकी आयतों की तादाद 4 और 5 हो जाएगी, और ये इनके इत्तेफाक के खिलाफ हो जाएगा। तो ये सारी वो बहसें हैं कि जो ये साबित करती हैं कि जो बिस्मिल्लाह सूरे के शुरू में लिखी होती है ये सूरत का जुज नहीं होते, बल्कि तबर्रुकन इसे पढ़ा जाता है और दो सूरतों के दरमियान वक्फ के लिए इसे पढ़ा जाता है और दो सूरतों के दरमियान वसल के लिए इसे पढ़ा जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज की गुफ्तगू आप लोगों के जहन में रहेगी कि शवाफ़े के नज़दीक हर सूरत का जुज़ बिस्मिल्लाह है, और
हम्बलिया के नजदीक सिर्फ सूरह फातिहा का जुज बिस्मिल्लाह है, दीगर सूरतों में नहीं, और अहनाफ और मालिकिया के नजदीक किसी भी सूरत का, सूरह फातिहा हो या दीगर सूरत हो, किसी भी सूरत का जुज बिस्मिल्लाह नहीं है। इसके ताल्लुक से आज हमने डिटेल में फुकहा के अकवाल के साथ में और अहनाफ के दलायल जिन हदीस पर हैं उन अहादीस के साथ में हमने जिक्र किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि रब तबारक व तआला हम सबको इसी तरीके से मिलजुल कर दीन मतीन की इल्म को सीखने की तौफीक अता फरमाए, और साथ ही साथ हम सब जो यहाँ जमा होकर पढ़ते हैं सुनते हैं अल्लाह तबारक व ताला इसे याद रखने की तौफीक अता फरमाए, और याद रखने के बाद इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हमारे और आपके इल्म में इजाफा अता फरमाए। रब तबारक व ताला से दुआ है कि अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदको तुफैल हम सबको अपने बेहतरीन बंदों में शुमार अता फरमाए, और जिस तरीके से हम इल्म दीन सीख रहे हैं अल्लाह तबारक व ताला हमें इस सिलसिले को कायम रखने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावा या अनिलहमदुलिल्लाही रब्बिल आलमीन। आइंदा हफ्ते जब हम आएंगे तो इन 8 बहसों की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें से कुछ का हमने शुरू कर दिया। आज हमने बिस्मिल्लाह सूरत का जुज है या नहीं और सूरह फातिहा का जुज है या नहीं, इस बहस में हमने आज का वक्त लगाया। आइंदा जब हम हाजिर होंगे तो दिगर मसाइल के कैसी पढ़ी जाए, जहरन पढ़ी जाए, नमाज में पढ़ने का हुक्म क्या है, इसके ताल्लुक से हम आगे समाप्त करेंगे। अल्लाह तबारक व ताला हमें मजीद इल्म हासिल करने की तौफीक अता